नाउ वी विल गो स्टार्टिंग पॉइंट जहां मेरे दास पढ़ाया था। बेटे मैं आपसे 6 क्वेश्चन पूछता हूं, इसी 6 क्वेश्चन में उप्स घूमती है पूरी, क्लॉक वाइज कर लो या एंटी क्लॉक वाइज कर लो, ये पूरी कंप्लीट 360 डिग्री बोल लो, सर्किल बोल लो। यू गिव मी, आई एम गिविंग 50 मिनट्स ऑफ टाइम बेबी, बिकॉज यू हैव गॉट अ 6+ एक्सपीरियंस इन C++, फाइन 4+, सॉरी। द फर्स्ट क्वेश्चन, मतलब क्वेश्चन सुन लो सर, व्हाट इज स्टैटिक फंक्शन? सेकेंड, व्हाट इज ऑपरेटर फंक्शन? थर्ड, व्हाट इज वर्चुअल फंक्शन? देख मैं उसको कहां से पकड़ रहा हूं, उसके नर्व्स को मैं कहां से पकड़ रहा हूं। व्हाट इज ऑपरेटर फंक्शन, व्हाट इज स्टैटिक फंक्शन, व्हाट इज वर्चुअल फंक्शन, व्हाट इज, पहला हो गया ऑपरेटर फंक्शन, स्टैटिक फंक्शन, ऑपरेटर फंक्शन, दो, एब्स्ट्रैक्ट फंक्शन, तीन, वर्चुअल फंक्शन, चार, पांचवा मेंबर फंक्शन, ठीक है, पांच हो गए, और छह वाले को छोड़ दो आप, इसको फ्रेंड फंक्शन, फ्रेंड फंक्शन निकाल दिया मैंने, ठीक है। नाउ आई एम गिविंग यू 3 मिनट्स टाइम फॉर एवरी फंक्शन इंडिविजुअली। सी टाइप द 15 स्टार्ट्स विद द स्टैटिक फंक्शन, देन ऑपरेटर फंक्शन, देन मेंबर फंक्शन, देन वर्चुअल फंक्शन, देन एब्स्ट्रैक्ट फंक्शन। ये पांच तुम बोलोगे, पांच रमिता बोलेगी, पांच ये बोलेगी, उसके बाद मैं बोलूंगा पांचों। चलो कैरी ऑन। आई वांट सेंस, याद रखना, आई वांट सेंस, आई वांट सेंसिबिलिटी, आई वांट बिहेवियर। कैरी ऑन। Static function, if we have a requirement like if our function is staying in the same memory location of the class and we have a some kind of requirement like we should not call from the object, like suppose if you want to create a log, creating a log for some application, one application, and in this app for log you need not to create a log, suppose if you don't want to create an object for that log, because for entire application it should be one log. So in this case we can call like the static function, is like suppose we are writing, we are some creating some exception handling or writing some particular information, we can create a static class, a static function. So so with the using of the class scope we can call this static function. I will not comment what you said, fine. Second, operator function. Operator function. No. You're working C sharp. Am I right? Currently. Currently I am working from last 3 months in SSI. Not in C sharp. Not in C sharp. But my background is C sharp and C++. So if you have a background in C++ and C sharp, how you can go without operator function? Think logically. If you give a chance to learn C sharp or C++, do you think you can go without operator function? Think logically. You say, I don't know operator function, I love you. No problem at all. But do you know little bit about operator function, what it does? Little bit, any idea? Any idea? No problem, beta. If you don't know, it doesn't matter. Yeah, operator function, like we are doing like operator overloading, completing two strings. And these are all operator functions, we can say. Any use of that in C sharp? No idea. No problem. Third question. What is
abstract function. Abstract function. आप कुछ बोलना ना सर. अरे बहुत दिन हो गया. अरे ठीक है, हम उसके बाद मैं बोलूँगा, उसके बाद भी बैठते हैं. एब्स्ट्रैक्ट फंक्शन, वी आर राइटिंग समथिंग इन एब्स्ट्रैक्ट क्लास. व्हाट इज एब्स्ट्रैक्ट फंक्शन बेटा? पहले एनर्जी लाओ, तुम एनर्जी बहुत स्लो है तुम्हारा. व्हाट इज एब्स्ट्रैक्ट फंक्शन? व्हाई यू वांट टू मेक एब्स्ट्रैक्ट फंक्शन? वेयर इज द यूज ऑफ एब्स्ट्रैक्ट फंक्शन? If you had made any projects, it is known as in your language called pure virtual function. Am I right? In C++, am I right? No difference between Shankar sir, pure virtual function and stack function. We use this term in my visual C++, he knows, and C++, pure virtual function. Virtual wired show equal to zero is called a stack function in my language called C++ and visual C++. Where is the use of virtual function? I mean abstract function. Any scenarios, any real life situations, if you have made projects so far in your life span, where you applied abstract functions? No. Then what is abstract function? And what is abstract function? Abstract function. Abstract function, yeah. चलो बेटा, आपने प्रोजेक्ट में यूज नहीं किया, कोई दिक्कत नहीं, नो इश्यू एट ऑल. What exact function does? What is the meaning of abstract function? Why is it abstract? बेटे ज्यादा टेक्नोलॉजी ओरिएंटेड नहीं बनो अमित सिंह. एब्स्ट्रैक्ट फंक्शन को आप रियल टाइम से सोच के देखो. I will have a abstract function. You can just write a function and you can declare afterwards. Usi se compare karo usko. Initial level when writing a program, suppose you thought, okay, this function will declare afterwards. But initial level, you can just declare so that. Any scenario you want to use afterwards? Later on, any scenario, beta project छोड़ो, मैं life की बात कर रहा हूँ, normal life की बात कर रहा हूँ. Object oriented principle और human oriented principle कोई difference हमें नहीं आता. हम कुछ काम early minding के ऊपर करते हैं, हम कुछ काम late minding के ऊपर करते हैं. हमें करना है तो करना है. ये हर दिन मेरे बच्चे कहीं ना कहीं interview देने जाते हैं. अगर हमारे पढ़ाई में थोड़ी भी खोट होगी, बच्चों का जॉब नहीं लगेगा. इट रिफ्लेक्ट टू मी ऑल. सो आई वॉन्ट कीप माई ब्रेन पीस. एनी वे आई विल जस्ट लेटर ऑन नेक्स्ट पार्ट. व्हाट इज वेरी द यूज ऑफ वर्चुअल फंक्शन? हमें खुशी है होगी अगर तुम इसको प्रोजेक्ट पे यूज किया. नहीं करा, एज यूजुअल यू गो. वेरी द यूज ऑफ वर्चुअल फंक्शन एंड व्हाई यू वॉन्ट टू मेक अ वर्चुअल फंक्शन? वर्चुअल abstract. Open dictionary. What is abstract? And correlate with the human and surrounding and environment. I don't want to go maybe in terms of object oriented. I want to go in UML terms. Oh, yaad hoga aapko. AD. Analysis and design. Technology ka zara baat hi nahi karna mere. Now, where is what is virtual function? Virtual function basically some basic things you can declare in base class, in base function, and afterwards the drive class. बेटे, maybe there. अगर मैं आपको चीज गौर नहीं करा मेरे पॉइंट को, हमने दो वर्ड यूज करे अपने इस मुंह से. एब्स्ट्रैक्ट फंक्शन you should and you must. And आप देखो virtual function, पहले तुमको मैं करके दिखाता हूं तो बाद में तुम करके दिखाऊंगा.
बट नो एब्स्ट्रैक्ट फंक्शन. ये दो बार स्ट्रेस दे रहा है मेरे को. यू शुड एंड देन यू मस्ट. ओके जस्ट वेट, लेट मी डू फर्स्ट देन यू गो फॉर डांसिंग कथक. इट लाइक इफ आई डिक्लेयर एब्सेंट आई हैव टू डिक्लेयर आफ्टरवर्ड्स. सर पकड़ लिया मेरे पॉइंट को. लेट मी डू देन यू विल मेक माई कॉपी एंड डू बेटर देन मी एज ए कथक चांस वर्चुअल. इन वर्चुअल इज नॉट कंपल्सरी. उस बंदे को बिल्कुल नहीं आता डांस करना, उसके लिए वो चीज इमेजिनरी है, वर्चुअल है. चल चलते हैं यार, ज्वाइन करते हैं डांस की क्लास. स्टेप कैसा होगा हमें पता ही नहीं है. वर्चुअल इमेजिनरी फॉर डिराइव क्लास, बट गिविंग सम आइडिया ही कैन गो वर्चुअल. बैठ जाओ रोमिता. हाँ बेटा बेटा बोल दे रहे बोल क्या बोल कैसा गया इंटरव्यू कैसा रहा इंटरव्यू रिटर्न इंटर सर. अच्छा सर मैं बात मैं फिर मेरे को बता देता हूँ ठीक है. अच्छा मैं अंदर चलेंगे साथ में बात करते हैं ठीक है. चलना फिर मेरे साथ प्रशांत ज्यादा किया है सर. मैं तुम कॉल करता हूँ. हाँ जी नहीं नो मस्ट सी एट ऑल लिखो पहले प्लीज मस्ट सी प्लीज उठ के बोलो. आई कैन गेट योर ओवर पर्सनैलिटी. Static function is a function from which we do not require any class object to call. And if we want to keep any information common for all the instances of class, that information we keep in static function. मुझे कुछ comments देना ही नहीं इसमें. Next, operator function. No idea. Abstract function. Abstract. If we use any abstract keyword with any function. Basically, we declare abstract function in abstract class. That function has to implement, and that is must be implemented in the derived class. Must override. बेटे मुझे तो मत लाओ. Static before the function. What does it mean? Virtual before the functions. Abstract before the functions. Function never change. Its behavior change. Virtual function needs to be called. Abstract function needs to be called. Anyway, function needs to be called. If I say static before the function, listen better. If I say static before the function, what does it mean? Why you don't want to call by the object? आप मेरी बात को समझने का ट्राई नहीं कर रहे. इफ आई से वेरी आई वॉन्ट टू राइट इफ एनी फंक्शन इज प्रीसीडेड विद द कीवर्ड फॉर स्टैटिक आई डोंट वॉन्ट टू कॉल बाय द ऑब्जेक्ट. रिवर्स इंजीनियरिंग वाई यू डोंट वॉन्ट टू कॉल बाय द ऑब्जेक्ट. वट वट इज रीजन बिहाइंड दिस. लेकिन नला के बंद में क्या चल रहा है. किसी फंक्शन के पहले स्टैटिक लग गया तो ऑब्जेक्ट से कॉल नहीं होगा. क्यों नहीं कॉल. रीजन क्या है. क्लास के छोड़ो सारी बातें छोड़ो. व्हाई यू डोंट वांट टू कॉल बाय द ऑब्जेक्ट. ओके व्हाई यू वांट टू कॉल मेंबर फंक्शन बाय द ऑब्जेक्ट. It enforces me to call the member function by the object. Why? मेरे क्वेश्चन गहराई में जाओ. हम मेंबर फंक्शन को ऑब्जेक्ट से कॉल करने के लिए पागल क्यों हैं. स्टैटिक फंक्शन हम ऑब्जेक्ट को कॉल करने के लिए पागल नहीं क्यों. What reason is? Why? तुमको सीखना है ना. देखते तुम्हें कितना क्रेजीनेस है.
That's why Ankur, after she is getting a job, she's in class. If she's your passionate for a class, why not for passionate for the topics? Static function को class से call करते हैं क्यों यार? क्यों करते हैं? Object से क्यों नहीं करते? Because if you are right, suno, listen here, Shankar sir. If you write anything within a function that is declared static, the output of that function, the return is value. देखो मत सुनो पहले, चार आदमी लाइन में खड़े हैं और जो बंदा कॉल कर रहा है उसे भी खीर मिलेगी. The output of that function retain the value. The output of that function never be changed. Object is called individualities. Object is called individualities. What is individuality? First object, Jhankar. Second object, Naushad. Third object, Uncle. Fourth object, Amit Singh. And baby, you are calling that function. You are calling that function. That output is no more part of variable of that object. The return of that function will never store in individual objects. Yes, sir. Pahla object mein roll number hai. Second object mein bhi roll number hai. Third mein bhi hai. Ab zyada baat khud zyada mila. Teen object, तीनों में रोल नंबर है. स्टैटिक फंक्शन का जो आउटपुट है बेटे वो आपके वेरिएबल में नहीं जाएगा. समझ रहे हो मैं क्या बोलना चाह रहा हूं? खाई रहो फिजिक क्लास एससीओ. There is a int roll number. Take an example. Okay? SCL H new SCL. H is an object which has got the variable called roll number. You have got a static void show. You write RNO 101. This function cannot call by the object. Why this function cannot be called by the object? Because the bloody function cannot entertain my member variables. तुम एक ऐसे बंदे से काम करवाती हो बेटे जिस बंदे के काम करने से तुम्हारे बेटे के ऊपर कोई इंप्रूवमेंट नहीं आ रही. तो बदतमीज तुम उस बंदे से अपने बेटे का काम क्यों करवाते हैं? जो फंक्शन मेरे मेंबर वेरिएबल को स्टेबलाइज नहीं कर सकता, इडियट. जो फंक्शन मेरे मेंबर वेरिएबल को स्टेबलाइज नहीं कर सकता उस फंक्शन को क्यों स्टेबलाइज कॉल करे ऑब्जेक्ट्स? यह सभी बात तुम्हारे काम करने से मेरे को बेनिफिट नहीं मिल रहा है.
Yesterday I got a call from very good student like Jhankar and others. He is 2002 pass out bachcha. He called me on last Sunday. I have taken admission in your center, sir. I want to join the course with one faculty, we work in Wipro, a SharePoint. I am also willing to join your batch. I said, no problem, best of luck. Thanks, Sami, you are joining with me. He called me yesterday. I am very upset. He called me in the night at 8 o'clock. I am very upset with you. I said, why? I said to your counselor, I said to your counselor, what will be the best timing of SharePoint? Please tell me on Monday or Friday in between. I didn't get call from your center about SharePoint batch. Either you are running a center or I am running a center. And he is very close to me. He says, why I'm talking to you, sir? Because I understand you very well. It is help me for getting a job. It is my responsibility to tell you, your counselor is not updating to his students about the batch timing and all. Mere beta aisa ho nahi sakta. Aapki fees, I am some Srivastav, Rahul Saxena. Okay, I have given 100 rupees to your center. In Sunday last, without joining your batch SharePoint, only by your name and fame. And I said to your counselor, I don't know her name, please update me on any day, Monday to Friday, about my batch schedule. And I didn't get call from anyone. मैंने कल दीप्ति को आधा घंटा डांटता रहा फोन पे और बाद में पकड़ा गया कौन था ललिता आई मीन वेटिंग रेडी फॉर दैट गर्ल ऑन मंडे आई विल किक ऑफ फॉर द सेंटर ऑफ तुम्हारे रखने से बदतमीज मेरे वेरिएबल इसराइल नहीं हो रहे हैं तो तुमको फिर हायर क्यों करूं और दोबारा दीप्ति को फोन करना लायक उसको तुम बतलाओ And sir, don't mind. मैं आपका केयर करता हूं इसलिए बोला आप इसको बैठा दो अपने सीट पे उसका काम है एग्जीक्यूशन के बाद वो इस चीज को इंसलाइज करे जबकि मेंबर वेरिएबल से तो बेटे आप साले मेरे लिए काम करते हो और उसका रिजल्ट मेरे वेरिएबल में क्यों नहीं आ रहा है अगर किसी फंक्शन का रिजल्टेंट अगर क्लास के वेरिएबल को इंसलाइज नहीं करता बदतमीज तो उसको ऑब्जेक्ट से कॉल क्यों करें क्यों करता नहीं बिकॉज इट इज आपको मैंने फर्स्ट डे कहा था इस गधे को भी कहा था स्टाइटिंग का मतलब होता है टू रिटेन द वैल्यू और दूसरी बात सुन ले बेटे रिटेन का मतलब थ्रू आउट कॉमन एक मिनट और इसको पहले पूरी करने दो बहस करना पूरा आज आई सेड आई हैव गॉट वन वेरिएबल ओके डजंट मीन The value of this variable, simple, doesn't mean the value of this variable will be common to all the objects. And beta, primary key never be common. Roll number is a variable within a class. I have three objects. Every object got a same variable called roll number. How you can retain the value of that roll number for every object? But every object will have same variable, but beta different value. And if any function is preceded with a static, it means it has to retain the value. It has to retain the value, but I cannot retain the value for a roll number because I have got three objects. First object called H, second J, and third A. Three objects into different location. Every object will have a same variable, but different what? Different value. And maybe your function declared as a static means
the output and the over resultant of that function will be common. Will be common. Will be common. And all objects. Mean, sunnah will be common. So how you can hold that common value in every respective variables of three objects? How I can hold three different row, and primary key, roll number as a common. But the three row to banenge, but three row ka ek data kam se kam different hona chahiye. तो बेटे पहले ये बता दो स्टैटिक का मीनिंग क्या है. अगर हमने किसी चीज को स्टैटिक बना दिया, इट मीन्स इट इज रिटेनिंग अ वैल्यू. रिटेन का मतलब पहली बार देखा तो एक, दोबारा कॉल किया तो बोलो क्या, दो. सुनना, तिवारा कॉल किया तो तीन. अब चल गए पहले वाले के पास, चल तेरे पास कितना है, अब एक नहीं है, दो नहीं है, तीन. बट कॉन्स्टेंट का वैल्यू रिटेन नहीं कर सकते. कॉन्स्टेंट का वैल्यू रिटेन नहीं कर सकता है. आपको यकीन नहीं होता, एक क्वेश्चन में झंकार से पूछ रहा हूं, जब इसको जवाब दे रहा हूं, किसी ने कहा बेटे कि आप बताओ नंबर ऑफ हिट्स कितना पता करोगे. नंबर ऑफ हिट्स हमने खोला एप्लीकेशन ऑन स्टार्ट, खोला एप्लीकेशन के स्क्वायर ब्रैकेट में CTR इज इक्वल टू जीरो, और सेशन स्टार्ट में हमने एक से इंक्रीमेंट किया, कर दिया बेटा. झनकार ने पहली बार रिक्वेस्ट किया, इस गधे को एक दिखा. संदीप कदम ने रिक्वेस्ट किया, इस नलायक को दो दिखा. सुना, और इस गधे ने रिक्वेस्ट करा, इसको तीन दिखा. हमने कहा झनकार लास्ट इन फर्स्ट आउट, स्टैक लास्ट इन फर्स्ट आउट, सर तू रिफ्रेश कर, इसको एक की जगह तीन दिखा. रिटेन. संदीप करण तुम कितने पे थे, जब मैंने कॉल किया मैं दो पे था, चल अब तू रिटेन कर, अब तू दोबारा रिफ्रेश कर, कितना आया. इस नलायक को भी तीन, इसके पास भी तीन था, तो एक वाले को तीन दिखा, दो वाले को तीन दिखा, और तीन वाले को तीन दिखा, तो लास्ट इन फर्स्ट आउट. तो बेटे तीनों ऑब्जेक्ट का रोल नंबर क्या हो गया, तीन हो गया. Am I right, sir? The static, the static is independent to object value. I cannot baby in slice. I cannot means ready. I never beyond of my imaginations. Beyond of my search, I cannot slice the instance variable or member variable by the word static. Jhankar, waiting. पता नहीं एक दो तीन पता नहीं देखा क्यों करके नहीं करा है, कर दूं क्या? क्या? तो बेटे आप जाओ आज लैब में ग्लोबल और एसेक्स खोलो, एप्लीकेशन स्टार्ट में जीरो डालो, सेशन स्टार्ट में प्लस वन करो, सेशन स्टार्ट में माइनस वन करो. डार्लिंग तीन ब्राउजर खोलो, एक दो तीन, उसके बाद तुम तीनों को रिफ्रेश करो. डार्लिंग जहां एक था वहां तीन हो गया, जहां दो था वहां तीन हो गया, और जहां तीन था तीन लास्ट फर्स्ट आउट. बेटी क्या हुआ, रिटेन हुआ. बोलो क्या हुआ, रिटेन. नहीं आया सर, नहीं आया. तो व्हाई यू डोंट वांट टू कॉल द स्टैटिक फंक्शन बाय द ऑब्जेक्ट. अगर सर आप ये बोल दो, लो वो करते हैं, मैं आपके स्टैटिक फंक्शन के आर्गुमेंट में तीन तारीख लिखता हूं, चलो मैं बना लेता हूं ऑब्जेक्ट, मैं आपकी बात मान गया. एच डॉट स्टैटिक फंक्शन कॉल किया शो, मैं यहां से पास किया 101. अगर 101 अगर मेरे क्या कर दो आई कर, अगर आर एन ओ में आई आ गया तो फिर दे आर टू वेज I can initialize my member variable of an object.
one by member function and second by static function. Because static function, beta, cannot is rise. He stands there. A static variable cannot is rise by but. अगर आप स्टैटिक सो यहां देखो अभी तक आप स्टैटिक फंक्शन को बहस मत कर स्टैटिक फंक्शन से आप सवाल ही नहीं उठता स्टैंस फंक्शन को इस राइज किया अगर बेटा गलती से स्टैंस फंक्शन इस राइज हो गया स्टैटिक फंक्शन से डार्लिंग की बताओ मेंबर फंक्शन क्या स्टैंस फंक्शन क्या दिखाता हूं देख मैं आपको बार बार बोल रहा हूं स्टैटिक का मतलब जो अपनी वैल्यू को रिटेन करेगा रिटर्न सुन क्या होता है मैंने तुम्हें जरा जले दिया खीर जो तीन आदमी को खिला दिया हो बेटे तीनों का ट्रीटमेंट सेम होना चाहिए एक खीर प्लेट में रखी है वही साइज 100 ग्राम तीनों कस्टमर को मिलना चाहिए जब मेजरमेंट करो तो 100 ग्राम मेजरमेंट करो और जितने कस्टमर हैं उनको 100 ग्राम बेचो अब देखो देखना बेटे संकल्प म्यूजिक सिस्टम आपसे पूछे व्हाई स्टैटिक फंक्शन सिंपल बोलना स्टैटिक फंक्शन मीन्स आई कैनॉट इनिशियलाइज स्टैंस वेरिएबल ऑफ एन ऑब्जेक्ट सॉरी आई कैनॉट याद रखना कभी इफ आई एम नॉट उल्टा बोलना पहले पहले बोलना बाय स्टैटिक फंक्शन आई कैन स्लाइज स्टैंस वेरिएबल उल्टा थप्पड़ मारो कभी तो इफ आई एम नॉट एबल टू इन स्लाइज द स्टैंस वेरिएबल बाय स्टैटिक फंक्शन व्हाई डू यू नीड अ स्टैटिक देन व्हाई डू यू वांट टू गो स्टैटिक फंक्शन आई सेड द रिजल्टेंट ऑफ एनी फंक्शन द आउटकम ऑफ एनी फंक्शन is independent to object variable output, then you go for the static function. The static function is primarily meant for initializing the static variables. Am I right? बेटे ऐसे क्यों नहीं बोल रहे हो मैं जो बोल रहा हूं ना बेटे वो आपके C++ के बोलो क्या है कंटेक्स्ट से बोल रहा हूं और साले लैंग्वेज कोई भी आ जाए कॉन्सेप्ट कभी नहीं बदलेगा अब आ जाए क्लास बेटे पता मैं क्या बोलना चाह रहा हूं मेरे पास बेटे दो प्रकार के वेरिएबल आपको कॉन्सेप्ट फंडा क्लियर हो गया कॉन्स्टेंट रिटेन नहीं कर सकता तमीज अभी क्या था एक दो तीन था एक ही रहेगा बेटा एक सुंदर यहां देख पाई की वैल्यू बदल नहीं सकती है अगर मैथमेटिक्स में भी काम करने बैठो इस वक्त तो बेटे मैं अपने पाई को कांस्टेंट बना के चलूंगा किसी चीज का मेमोरी एड्रेस फिक्स है उसे हम कांस्टेंट बना के चलेंगे क्यों मेरे प्रोग्राम में कोई मेमोरी फॉल्ट कोई डंप ना आए कोई बदतमीज डायलेशन करने का ट्राई ना करे आज जाके देखो अब इस तरह को पता होगा डिवाइस प्रोग्रामिंग चलेगी सी मेरा डिवाइस प्रोग्रामिंग इस कथा पता जानता मैं क्या बोल रहा हूं हर डिवाइस का एक इंटरप्टेड नंबर होता है इंटरप्टेड नंबर इस वक्त हमें अगर बेटे प्रोग्राम लिखना है सी में कि मैं आपके मेमोरी ब्लॉक को कैप्चर कर दूं आपके स्क्रीन को कैप्चर कर दूं आपके कीवर्ड ब्लॉक कर दूं कोई बड़ी बात नहीं है बेटे हर चीज का बोलो क्या मेमोरी एड्रेस है 0x बला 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 उसको बेटे मैं अपने प्रोग्राम में कॉन्स्टेंट के तौर डिक्लेयर करूं कि मैं उस मेमोरी एड्रेस के ऊपर कोई ऑल्टरेशन पॉसिबल नहीं रखता हम कर्सर को जो कर्सर का ड्रॉबैक क्यों बोलते हैं कर्सर के बनने से मेमोरी मेरी ब्लॉक मेमोरी मेरी मेमोरी ब्लॉक ऑक्यूपाइड हो जाती है कोई चला कहता है कर्सर एक बार एक रोटी रिकॉर्ड देता उससे राउंड ट्रिप पड़ती नेटवर्क ट्रैफिक स्लो होता है मैं बोलता कर्सर जितना बनाओगे उतना मेमोरी ब्लॉक क्या होगा बोलो फिक्स हो जाता As a block is, you can say block is. As a block is. Up there. Now, SCL.
तो बेटे आपके पास दो प्रकार के वेरिएबल हैं, स्टेंस वेरिएबल है झंकार सर, तो मेंबर फंक्शन से स्लाइज करो। अगर बेटा स्टैटिक वेरिएबल है तो किससे करो, स्टैटिक फंक्शन से, या ओवरऑल हर के लिए कॉमन वैल्यू है तो किससे करो, स्टैटिक से करो। जैसे कॉलेज का एड्रेस कहाँ से मिलेगा, तो वहाँ से रख लो। कॉलेज का फोन नंबर कहाँ से मिलेगा, वहाँ से मिलेगा। हर बिलोंगिंग के लिए सुन ऐसे आंसर देना, देयर आर सेवन रीजन आई कैन मेक अ स्टैटिक फंक्शन, सब ऑब्जेक्ट इज ए बिलोंगिंग टू क्लास, दिस एन आंसर। एंड मल्टीपल ऑब्जेक्ट्स ऑब्वियसली बिलोंगिंग टू सेम क्लास, इफ एनी आउटकम इफ एनी रिजल्टेंट इज बिलोंगिंग टू, इफ एनी रिजल्टेंट और एनी आउटपुट is common to all the belongings, if any outcome is belonging to, so common to all the belongings, my mother effort, listen carefully, my mother effort, my mother asset, my mother affection, my mother love is not only for single child. Her affectionate, her passionate, her caring, were all common for all the belongings. The asset of the mother is not meant for single object. If she has got two child, she cannot do partiality. If any function, kisi aadmi ka mehnat उसके सारे बिलोंगिंग्स के लिए बने हैं, बदतमीज उसको तुम क्या बनाओ, स्टैटिक। कैसा रहा सर? हाँ बोलो। रोड एप्लीकेशन में कुछ हम काम करते हैं जो हमें पब्लिक स्टैटिक बोर्ड में, हाँ मैंने एक ही मेथड रोका है। किसमें? विंडोज में सर, उसमें विंडोज कंसोल में। अच्छा, मेन मेथड होता है उसकी स्टैटिक, स्टैटिक बर्ड में। उसके अंदर हम जो और पब्लिक क्लासेस हैं उनके ऑब्जेक्ट बनाते हैं, ऑब्जेक्ट्स बनाते हैं, ऑब्जेक्ट बनाते हैं, उनके वेरिएबल भी असाइन करते हैं, ऑब्जेक्ट्स ऑब्जेक्ट ही करते हैं। वाई स्टैटिक मेथड इज कॉल्ड लिक्विड देयर, बिकॉज स्टैटिक फंक्शन अगर नहीं होगा, सुन बेटे, इस सेलार को भी प्रोग्राम कॉल करने के लिए बैकग्राउंड ऑब्जेक्ट बनाना पड़ेगा, कॉमन ऑब्जेक्ट कॉल करते हैं। अगर बेटे अगर आप बोल रहे हो कि सेलार इज ए कॉमन लैंग्वेज रन टाइम, इट मीन्स टू कॉल इवन दो बेटा योर प्रोग्राम, इट हैज टू क्रिएट वन ऑब्जेक्ट एंड द सेम टाइम यू आर रनिंग 40 एप्लीकेशन इन योर डॉट नेट, इट मीन्स सेलार इज क्रिएटिंग अ 40 ऑब्जेक्ट टू रनिंग एवरी प्रोग्राम। टू गो इन साइड द प्रोग्राम आई डोंट वॉन्ट टू गो फॉर मेकिंग एन ऑब्जेक्ट। अगर बेटे स्टैटिक अगर हट गए, अगर स्टैटिक अगर बेटे नहीं है तो सोचो क्या होगा। अगर 16EXE चलेगी, 16EXE चलेगी, अगर 16EXE चलेगी बेटे, 16EXE चलने के लिए 16 रन टाइम एनवायरमेंट नहीं चाहिए। आज मुझसे तू पूछता है व्हाई यू लव डॉट, व्हाई यू हैव गॉट अ पैशनेट फॉर डॉट, What I will say, sir, the best part of .NET is, but my answer to the one, the best part of .NET is, it has very got multiple languages, I know well, it has got separate compiler, but Guruji, Anjam is single for assembly. You choose any language therein, the output is common, it's called assembly, and listen better. For any assembly, not DOP is different, for every type of assembly in .NET, Scalar is common. It means the treatment of assembly for C sharp is common, the treatment of assembly by VB.NET. Because multiple assembly can run under single Scalar. But in case of Studio 6.0, the motor better. In case of Studio 6.0, for C, really there is a separate CLR, I mean separate runtime environment. For DB, oh really,
against separate runtime environment, DVRun. It means for every application needs a separate runtime environment. हम बेटे क्या बोल रहे हैं, हम ज्वाइंट फैमिली में रहते हैं इस वक्त, मेरी अपनी सेपरेट फ्लैट है, मेरे भाई की भी सेपरेट फ्लैट है, हम दोनों साथ फिट क्यों रहते हैं कि दोनों की सेपरेट रेंटल एनवायरमेंट नहीं, ज्वाइंट फैमिली में रहना है, एक ही आदमी को रहना पड़ेगा, वो तो क्वारंटाइन एनवायरमेंट, चले बाप की भी चले, चाचा की भी चले, और ताई जी की भी चले, और ताया जी की, सर अपना कल फैमिली ब्रेक हो जाएगा। इतने बड़े हो गए हम लोग बेटे, जिनका आज तक मेरे भाई के पैंट में कितना पैसा है ना, मुझसे पूछता ना मैं उससे पूछता, वो मेरी कार की चाबी यूं ही लेके जाता है जैसे मैं लेके जाता हूँ, उसकी मैं स्विफ्ट लेकर आता हूँ ब्लैक कलर की, ऐसे चलाता हूँ, मेरी गाड़ी डिफ्रेंसिएशन नहीं है, क्यों कि दोनों का रेंटल एनवायरमेंट क्या बोलो कॉमन है। तो बेटे जहाँ रेंटल एनवायरमेंट कॉमन है वहाँ से चुप क्या है, अब क्रॉस लैंग्वेज अचीव, कौन क्रॉस लैंग्वेज अचीव, उफ नहीं कर सकते, इतने एज में जाकर सर उनको फैमिली दिखा दो मेरे को, इस एज में तो भाई साथ रहता हूँ, सवाल ही नहीं उठता, उसने कर दिया ए तो मैं बोलूंगा ए, बट मैं उसके ऊपर कोई भी कमेंट्स नहीं कर सकता। तो बेटे अगर मल्टीपल लैंग्वेज का मल्टीपल टाइम एनवायरमेंट है तो बेटे जाने का मन नहीं करता, क्रॉस लैंग्वेज अचीव नहीं होगी। तो स्टूडियो 6.0 का क्या दिक्कत था, वहां भी गधे सी प्लस प्लस थे, वहां भी सी थी, वहां भी विजुअल बेसिक थी, वहां भी विजुअल सी प्लस प्लस थे, उसे बेटे चार लैंग्वेज थे, मतलब चारों कमीनों का बोलो रेंटल एनवायरमेंट अलग अलग। डॉट नेट कम्युनिटी क्यों कहलाता, इसके पास मल्टीपल लैंग्वेज है और हर का कंपाइलर अलग अलग है, हर की अंजाम एक है असेंबली, और हर का एग्जीक्यूशन फेज कौन है बोलो CLR है। इसका मतलब बेटे डॉट नेट के प्रोग्राम से 16 EXE रन करती है, तो 16 EXE के लिए बेटे 16 बाप नहीं होगा, कॉमन CLR होगा। इसका मतलब तुम्हारे प्रोग्राम को रन करने से पहले अभिषेक उस हीप के ऊपर पहले से 16 बोल क्या बन गए, ऑब्जेक्ट्स बन गए। अगर बेटे मेन स्टैटिक ना होता तो बेटे CLR के पास एक फंक्शन होता है, सुन लिया लाइफ टाइम CLR के पास बेटे फंक्शन होता है फ्रेमवर्क इज लाइफ। CLR के पास एक फंक्शन होता है फ्रेमवर्क इज लाइफ, जैसे देखना है एमएसडीएम में, और बेटे उस फंक्शन से आपका मेन कॉल होता है। क्या हाँ बोलो, अरे बेटा सिंपल मैथमेटिक्स है, एक प्रोग्राम को रन करने के लिए, सुन दिमाग लगा, एक प्रोग्राम को रन करने के लिए CLR एक ऑब्जेक्ट बनाएगा, समझ गए। अब तक बेटे आपका प्रोग्राम रन नहीं किया करे, अभी तुम अब तुम्हारे प्रोग्राम को रन करने के लिए एक बनाएगा ऑब्जेक्ट, सुन पहले, और तुम्हारे प्रोग्राम में जो फंक्शन है उसको रन करने के लिए एक ऑब्जेक्ट। बेटे इसका मतलब हर प्रोग्राम का दो ऑब्जेक्ट बन रहा है, हम ये कह सकते हैं हर प्रोग्राम को रन करने के लिए डॉट में दो थ्रेड की आवश्यकता है, एक CLR थ्रेड है, एक तुम्हारा मेन थ्रेड है। अगर ये मत बोलो कि हर प्रोग्राम को रन करने के लिए दो ऑब्जेक्ट की आवश्यकता है, CLR भी बेटे क्या बोले अपने आप में थ्रेड है, अब बेटा मेन भी क्या बोलो थ्रेड है, तो डेमॉन थ्रेड और मेन थ्रेड, CLR इज ए डेमॉन थ्रेड एंड मेन इज योर थ्रेड। अगर बेटे हर प्रोग्राम को रन करने के लिए अगर एक ऑब्जेक्ट की आवश्यकता पड़ गई, इसका मतलब बेटे हमें दो बार गार्बेज कलेक्शन लिखना पड़ेगा, एक CLR का गार्बेज कलेक्शन, एक बोलो कौन अपने प्रोग्राम का गार्बेज कलेक्शन। थिंक लॉजिकल कि मेरे प्रोग्राम को रन करने के लिए उस गधे ने बोले क्या बनाया, ऑब्जेक्ट बनाया, और मेरे प्रोग्राम के फंक्शन को रन करने के लिए हमने क्या बनाया बोलो ऑब्जेक्ट बनाया। सुनना बेटे गौर से जरा, मेरे प्रोग्राम को रन करने के लिए एक ऑब्जेक्ट, और मेरे प्रोग्राम के फंक्शन को रन करने के लिए बदतमीज एक और ऑब्जेक्ट, और हमने बेटे गार्बेज कलेक्शन स्पेसिफिकली लिखा, इससे बंदर मेरा ऑब्जेक्ट बढ़ गया, बट मेरे प्रोग्राम को रन करने का जो ऑब्जेक्ट है वो भी मेमोरी में अभी भी क्या बोलो चल रही है।
बेटा कहीं भी चलती है, आप सोचो वाई मेन इज स्टैटिक, अरे का समझ नहीं रहो। एक प्रोग्राम है, प्रोग्राम किसको बोलता है, ई एक्स सी को, एक प्रोग्राम है। अब बेटे प्रोग्राम के अंदर मल्टीपल फंक्शंस, ठीक है, तुम्हारे फंक्शन को रन करने के लिए एक ऑब्जेक्ट की आवश्यकता है कम से कम एक। और इस एप्लिक अगर आप मेन स्टैटिक ना होता तो झंकार की बात जवाब दे रहा हूँ, अगर इस ई एक्स सी को रन करने के लिए एक और ऑब्जेक्ट की आवश्यकता है, अगर मेन स्टैटिक ना होता तो। अगर बेटा मैं गार्बेज कलेक्शन की बात करता तो कौन सा गार्बेज कलेक्शन फायर होता, मेरे ऑब्जेक्ट के लिए या कहते उस ऑब्जेक्ट के लिए, मेरे ऑब्जेक्ट के लिए। चल ठीक है, मेरे ऑब्जेक्ट से ये हुआ कि मेरा फंक्शन कॉल अब नहीं होगा। और बेटे इस एक्सी का अभी भी क्या बोलो, एक ऑब्जेक्ट क्या बोलो बैकग्राउंड में चल रहा है, ये आपको आंसर देगा ब्लैक बुक इन सी शार्प। आप सिंपल सर्च करना वाई मेन स्टैटिक, वो लिखिएगा। एक प्रोग्राम को रन करने के दो थ्रेड की आवश्यकता है, सुनेगा पूछेगा सुन, एक छोटा बच्चा है, अब मेरा बेटा ले लो यार, नमूना एक साल का है, अरे तुमको ले, तुम बड़ा हो गया, तुम मेरा बड़ा बेटा हो गया, छोटा बेटा नहीं। बेटे उस बच्चे को तुम सड़क कहीं रुला दो, पानी पिला दो, कोल्ड ड्रिंक पिला दो, दारू पिला दो, दूध पिला दो, कुछ भी पिला दो, उसको असर नहीं। उसको रन करने के लिए उसको मम्मी चाहिए, तो मम्मी उसकी क्या बोले एक थ्रेड है, और उसकी सांस चले उसकी क्या बोले थ्रेड है। एवरी चाइल्ड हैज गॉट टू थ्रेड, बिकॉज उसे बोलते हैं डिफॉल्ट एसोसिएशन। उसकी धड़कन चल रही है एक थ्रेड, उसकी धड़कन को मैनेज करने के लिए एक और पेरेंट्स की थ्रेड चल रही है। तो बेटा बड़ा हो जाएगा, अब उसको एक ही थ्रेड चाहिए। इट डजंट हैव सेंस, इट डजंट हैव सेंसिबिलिटी, इट डजंट हैव एनर्जी। जब तक वो खड़ा नहीं हो जाता अपने पैर पे, एवरी प्रोग्राम हैज गॉट टू थ्रेड, वन सिलार एज ए थ्रेड, वन मेन एज ए थ्रेड। पर ये मत कहो कि हर प्रोग्राम को चलाने के लिए दो ऑफ थ्रेड की आवश्यकता है। इसलिए बेटे हर प्रोग्राम कैपेबल रखता है मल्टीपल थ्रेडिंग करने के लिए। छेड़ दिया तुम्हें, छे गया, ओह माय गॉड, कैसा रहा, कैसा रहा लास्ट अल्ले, एक मिनट अब मुझे से पड़ जाती है, मैं क्या करूं। अल्ले ले लास्ट एग्जांपल देख ले, लास्ट एग्जांपल सर छोड़ो, पता है सब निकल चुके हो, आ गया ना। स्टैटिक फंक्शन के अंदर आप इसलाइज नहीं कर सकते हैं किसको बोलो स्टैटिक, सिंपल हो लेना सर, इसकी चौपसी आ जाएगी मुंह। स्टैटिक वाई स्टैटिक फंक्शन सिंपल बोलना सर, वी कैन नॉट इसलाइज the member variable by static function, that's why I don't want to make a static function. If the outcome output is common to all the belongings, is zero theta ka point bol raha hai, zero theta ka, if the outcome output is common to all the belongings, it's a static function. उसको मत लो अब बेटा, सिंपल अब ब्लैक बेटा सुनो, अब देखो एक काम सुनो, अब देखो यहाँ सिंपल है पब्लिक, दिमाग लगा पब्लिक, मैं आपको जवाब दे रहा हूँ। पब्लिक इसको देख क्या स्पेलिंग, पब्लिक वर्ड में, अगर बेटे बताओ, अगर बेटे वर्ड मेन, सुन मेरी बात, हर प्रोग्राम को रन करने के लिए मेन की आवश्यकता है, बात मानो, मैं क्या बोलना चाह रहा हूँ, हर प्रोग्राम को रन करने के लिए मेन की आवश्यकता है डार्लिंग, इसका मतलब ये तुम्हारी मेन इस क्लास की स्टैंड फंक्शन बन गई। और तुमने थोड़ा खुद बोला है सिलार इज ए कॉमन लैंग्वेज रन टाइम एनवायरनमेंट, ए ट्रीटमेंट ऑफ क्लास इन सी शार्प, ए ट्रीटमेंट ऑफ क्लास इन वीवी डॉट नेट एंड एनी लैंग्वेज ऑन डॉट नेट इज ए सिंगल एग्जीक्यूशन फेज मॉडल। तो बेटर इसलिए आपका सी प्लस प्लस
मेन कहाँ रखता है? बोलना बोलना, किसने कहा क्लास के बाद? सर आग लगा देगा सर, नहीं करा। मेन क्लास के बाद इसलिए रखता है, इट इज बेबी इंडिपेंडेंट टू क्लास। अगर मेरी मेरे स्टैटिक भी है, इट इज इंडिपेंडेंट टू बट एन ऑब्जेक्ट। यह सुन लो, अगर बेटे मेरी मेन क्लास के जो गधे बोल रहे हैं, अगर मेरी मेन क्लास के बाहर भी है, इट इज आउटसाइड द क्लास बिकॉज इट इज इंडिपेंडेंट टू बट क्लास। तो स्टैटिक फंक्शन अगर क्लास में भी है तो वो ऑब्जेक्ट का काम नहीं कर रहे, ठीक है? बैठो, आया समझे? कैसा रहा? ऐसा नहीं, तो बेटे मेन अगर क्लास के बाहर है, मत कहो बेटे मेन क्लास के बाहर है, तो क्या सर, तुम्हें क्या चलाकी करा गए सी प्लस प्लस में, जावा ने क्या चलाकी किया, सी शार्प में, सी शार्प जावा सर क्या करा? मेन को ध्यान रखकर, मेन बेटे एक मिनट जाओ, सी शार्प जावा ने क्या करा? अगर बेटे मेन क्लास के बाहर रखा, सर लो ना, हम मेन क्लास के लॉजिकली अंदर रख रहे हैं, स्टैटिक बना दिखता नहीं करे। सुन, अगर मेन क्लास के बाहर है तो बदतमीज ये मत कहो कि जावा और सी शार्प के सारे मेन क्लास के अंदर है, क्यों? वो तो स्टैटिक ही है। किसने कहा बाहर, किसने कहा अंदर? इफ मेन इज अ साइड अ क्लास, इट इज ए पार्ट ऑफ एन ऑब्जेक्ट। ठीक है, अपने